करता था तो क्यों रवैया अब करी क्यों पछताई, बोवे पेड़ बबुल का अब कहाँ से खाई। इस दोहे में कबीर जी कहते हैं, जब तू बुरे कार्यों को करता था, संतों के समझाने पर भी नहीं समझता, तो अब क्यों पछता रहा है। जब तूने कांटों वाले बबुल का पेड़ बोया तो बबुल ही उत्पन्न होंगे, आम कहाँ से खाएगा। अर्थात जो प्राणी जैसा करता है, कर्म के अनुसार ही उसे वैसा ही फल मिलता है। कबीर इस संसार को समझाओ के बार, पूछ जा पकड़े भेद की उतरैया चाहे पार। कवि कहते हैं, इस संसार को मैं कितनी बार समझाऊं लेकिन यह संसार समझना नहीं चाह रहा, क्योंकि यह संसार भेद की पूंछ पकड़कर भाव सागर पार करना चाहता है। भेड़ की पूंछ का तात्पर्य है कि रूढ़िवादी सोच और अंधविश्वास में पड़कर भाव सागर को पार करना चाहता है। जैसी मुझते निकसे तैसी चाले नाही, मनीष नाही ते स्वन गति बंध्या चंपुर जाही। कबीरदास ने इशारा यह किया है, जैसा व्यक्ति अपने मुख से वर्णन करता है, उपदेश देता है, उस पर वह खुद अमल आचरण नहीं करता, ऐसा व्यक्ति मनुष्य नहीं हो सकता। ऐसा व्यक्ति कुत्ते के समान होता है और वह बंद करके जमपुर चला जाता है। पद गाए मन हर्षिया, सासी कन्हैया आनंद, सो तन नाव न जनिया, गत में पढ़िया फंद। कबीर कहते हैं, पद गाने से मन हर्षित होता है और सखी कहने में आनंद आता है, पर जो तत्व के सार को समझ नहीं पाता, जो तत्व के नाम को नहीं जान पाता, तो गले में फंदा ही पकड़ने वाला है। जब तब थी से थोतरा, तीर्थ व्रत बेसास, सूवे से बल सेवैया, यो जग चलिया निराश। कोरा जब और तब मुझे थोता ही दिखाई देता है। कबीर जी कहना चाहते हैं, जब और तब मतलब जब और तब मुझे बेकार बकवास ही दिखाई देता है। इसमें थोता का मतलब है बेकार या बकवास, और इसी तरह तीर्थों और व्रतों पर विश्वास करना। कबीर जी कहते हैं, जो तीर्थ यात्रा है और व्रत है, ये उनको बेकार लगता है, ये एक तरीके से अंधविश्वास है। सूबे ने भ्रम में पड़कर सेमर के फूल को देखा, पर उसमें रस न पाकर निराश हो गया। सुमेर यहाँ पर तोता है और सेमर एक तरह का फूल है। जब तोता फूलों के पास जाता है, उसमें उसको रस नहीं दिखाई देता है, तो वैसी ही गति इस मिथ्या विश्वासी संसार की है। जानी बूझी साची तजे करे झूठ सुनेह, ताकि संगति राम जी सूपी ने ही जीनी देहूं। कवि इस दोहे में कहते हैं, जो जानबूझकर सत्य का साथ छोड़ देते हैं, झूठ से प्रेम करते हैं, हे भगवान ऐसे लोगों की संगति हमें स्वप्न में भी ना देना।